मतलब एक स्वेटर बनाने वाली कंपनी जूते बनाने लगी, लेकिन असली कांड तो जूते बनाने के बाद हो गया। देखो हमारे इंडिया में जब कहीं भी एक स्वेटर चलता है ना, तो लोगों को इतना मजा आता है खुदाई देख के कि 2-3 घंटे कब निकल गए पता भी नहीं चलता। और इसको बनाने वाली कंपनी केट मतलब कैटरपिलर है। लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि जब 1980 में रिसेशन आया तो ये कंपनी बैंकरप्ट होने पर आ गई। मतलब इनकी मशीन की सेल्स बहुत कम हो गई। तो इस कंपनी ने गजब दिमाग लगाया। इन्होंने क्या किया, इनके वर्कर जो शूज पहनते थे ना, उनमें स्टील का सोल हुआ करता था जो बिल्कुल यूनिक लगता था। और इसी को देखकर इन्होंने शूज लॉन्च कर दिए और जूतों की सेल्स इतनी ज्यादा हो गई कि ये कंपनी दोबारा रिवाइव हो गई।